हमारे इन जानवरों को क्या हो गया है? ये सभी जानवर तो फंस गए हैं रेत में। इनकी तो हमें मदद करनी पड़ेगी। चलो इनकी मदद करते हैं। और ये क्या है? ये तो हमारी केजीएफ वाली कार है। और ये केजीएफ वाली कार पे तो हमारे जो है केजीएफ को स्नेक्स ने घेर रखा है। स्नेक्स ने उस पर हमला कर दिया है। इस स्नेक्स को तो हमको मारना होगा। कहाँ जाएं हम मारने के लिए? इनको कैसे बचाएं? चलो हम गुड्डा राजा के पास चलते हैं। हेलो हेलो गुड्डा राजा, गुड्डा राजा, हमारी केजीएफ वाली कार पे जो है स्नेक्स ने हमला कर दिया है। तुम्हें जल्दी चलना पड़ेगा, नहीं तो वो लोग जो है हमारी केजीएफ वाली कार को खा जाएंगे। हाँ हाँ मैं चलूँगा, लेकिन मुझे भूख लगी है, मुझे कुछ खाने का दो पहले। और लोग आप ये बनाना खा लो, बनाना खा के जल्दी चलो। ठीक है मैं बनाना खा लेता हूँ। चलो खा लिया मैंने बनाना। कहाँ है मुझे दिखाओ। चलो चलो मैं चलता हूँ और उनकी पिटाई करता हूँ। कहाँ है? ये देखो। ढिशुम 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 ढिशुम। ओ वाह, हमारे गुड्डा राजा ने तो पूरे स्नेक्स को मार दिया है। और हमारे गुड्डा राजा ने स्नेक्स को मार दिया है। अरे ये क्या हो रहा है? ये जानवर ऐसे कैसे हो रहे हैं? इनकी तो हमें मदद करनी पड़ेगी। हाँ गुड्डा राजा, हमें इन जानवरों की मदद करनी पड़ेगी। इन सभी जानवरों को हमें सीधा करना पड़ेगा। पहले हम सीधा करते हैं हमारे हाथी राजा को। और हाथी राजा जाओ जाओ। ओ नो, अब हम सीधा करते हैं। ये तो एक प्यारा सा घोड़ा है, हम घोड़े को सीधा कर देते हैं। और घोड़ा तुम भी यहाँ से चले जाओ। ये घोड़ा यहाँ से चला गया। अब हम डायनासोर को सीधा कर देते हैं। डायनासोर की मदद करते हैं हम। और हमने हमारे डायनासोर को भी सीधा कर दिया और डायनासोर भी यहाँ से चला गया है। ओ प्यारे रेबिट, तुम्हें क्या हुआ है? प्यारे रेबिट, तुम्हें हम सीधा कर देते हैं। जाओ तुम, जाओ और गाजर खा कर आओ। ये देखो हमारा प्यारा रेबिट कैसे कान हिला हिला कर जा रहा है। तो हम प्यारे रेबिट को भी हमने छोड़ दिया है। थैंक यू गुड्डा राजा, तुमने हमारे गाड़ी केजीएफ को स्नैक्स से बचा लिया। थैंक यू, तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद तुम्हारा। और अपने प्यारी बहन डोल के साथ में बैठ के तुम एक काम करो गुड्डा राजा, तुम बनाना खाओ। ये लो, ये पाइनएप्पल भी है। वाह, पाइनएप्पल कितना प्यारा पाइनएप्पल है। तो तुम्हें हम पाइनएप्पल भी दे देते हैं। ये लो, ये लो, ये खाओ, ऑरेंज खाओ, बनाना खाओ, तुम पाइनएप्पल को खाओ। और यहाँ से हमारी केजीएफ वाली गाड़ी से जो है दोनों स्नैक्स को हमारे गुड्डा राजा ने मार दिया है। तो इनको हम साइड कर देते हैं। चलो चलो चलो, इनको हम साइड में रख देते हैं। ये देखो स्नैक्स। ओ यहाँ पर तो प्यारी प्यारी डोल है रखी हुई हैं। वाह कितनी प्यारी डोल है। इनका नाम है चिंकी और मिंकी डोल। वाह वेरी नाइस। और ये क्या? ये तो कितनी प्यारी गुड़िया बैठी हुई हैं यहाँ पर। वाह वेरी नाइस। और यहाँ पर तो ये हेलीकॉप्टर भी है। चलो हेलीकॉप्टर को उड़ाते हैं। वाह कितना प्यारा हेलीकॉप्टर है। इसके अंदर तो पायलट भी बैठा हुआ है। ये देखो पायलट हमारे एरोप्लेन को उड़ा रहा है, हमारे हेलीकॉप्टर को उड़ा के ले जा रहा है। और हेलीकॉप्टर यहाँ पर लैंड होने वाला है हमारा। तो यहाँ पर हम हेलीकॉप्टर को लैंड कर देते हैं। वाह वाह, हमारे पास तो कितने प्यारे प्यारे टॉयस हैं। हाथी राजा है हमारे पास, डायनासोर है, घोड़ा है, और कितना प्यारा हमारे पास में रेबिट है। वाह हमें तो बहुत मजा आ गया है। और इन गंदे स्नैक्स का क्या करें हम? ये देखो गंदे स्नैक्स कितने भयानक लग रहे हैं। हाँ, दो स्नैक्स हैं यहाँ पर। तो ये देखो, ये एक स्नैक्स और ये दूसरा स्नैक्स, ये दोनों तो काले कलर के स्नैक्स हैं। और नो, चलो इन दोनों स्नैक्स को हम कहीं पर फेंक देते हैं। तो हम इन दोनों स्नैक्स को यहाँ पर फेंक देते हैं। चलो चलो गुड्डा राजा, तुमने बनाना खा लिया? हाँ हाँ मैंने बनाना खा लिया है। अब मैं जा रहा हूँ घर पे सोने के लिए। ठीक है गुड्डा राजा। चलो गुड्डा राजा तो सोने के लिए घर चले गए हैं। ओ हमारी केजीएफ वाली कार तो उल्टी पड़ी हुई थी, इसको हम सीधा कर देते हैं। वाह, हमने कार को कर दिया सीधा। हम कार को चला के ले जाते हैं। टी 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 टी, साइड से हटो, साइड से हटो, हमारी कार को जाने दो, हमारी कार को जाने दो। ये देखो हमारी केजीएफ वाली कार, हमारी केजीएफ वाली कार को हम यहाँ पे चलाते हैं। ये वाह, हमारी केजीएफ वाली कार कितनी प्यारी चल रही है। और यहाँ पर इसको हम ऊपर चला कर ले जाते हैं हमारी केजीएफ वाली कार को। वाह, हमारी केजीएफ वाली कार कितनी प्यारी लग रही है। ओ ये केजीएफ कार तो नीचे चली गई है। तो जल्दी से वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो।